पहलों में राज करती है। शिकायतें तो बहुत हैं तुझसे ए जिंदगी, पर चुप इसलिए हूँ कि जो दिया तूने वो भी बहुतों को नसीब नहीं होता। अजीब सौदागर है ये वक्त भी, जवानी का लालच देकर बचपन ले गया, अब अमीरी का लालच देकर जवानी ले जाएगा। लौट आता हूँ रोज घर की तरफ थका हारा, आज तक समझ नहीं आया कि जीने के लिए काम करता हूँ या काम करने के लिए जीता हूँ। थक गया हूँ तेरी नौकरी से ए जिंदगी, मुनासिब होगा मेरा हिसाब कर दे। भरी जेब ने दुनिया की पहचान करवाई और खाली जेब ने अपनों की। जब लगे पैसा कमाने तब समझ आया, शौक तो माँ बाप के पैसों से पूरे होते थे, अपने पैसों से तो सिर्फ ज़रूरतें पूरी होती।